राम राम दोस्तों। आज मैं अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहा हूँ, तो सोचा उसके लिए फूल ले लेता हूँ। ये लो तुम्हारे लिए। आयेशा, आओ, थैंक यू लल्लू। आज हम 5 स्टार होटल में आए हैं और ये खाना तो भाई मजेदार है। गाइस अब हम दोनों घर जा रहे हैं। आज तो बड़ा मजा आया। और हाँ, लल्लू के चैनल को सब्सक्राइब कर लो जल्दी से।